क्या हो अगर तुम्हारी आधी जिंदगी हिचकियां लेने में निकल जाए। देखो चार्ल्स ओसबोर्न जो फार्मर और ट्रक ड्राइवर था 1922 में एक दिन वो सुअर का वेट मेजर कर रहा था, तभी अचानक से वो गिर गया और उसके बाद से उसे हिचकियां आनी स्टार्ट हुई। और भाई ये एक दिन या एक महीना नहीं, पूरे 67 साल तक चलती रही। मतलब गुना भाग करा जाए तो इस आदमी ने अपनी लाइफ में 430 मिलियन बार हिचकियां ली। डॉक्टर्स भी कंफ्यूज थे कि पादे का अरे मेरा मतलब डॉक्टर्स भी कंफ्यूज थे क्योंकि उसके ब्रेन का वो पार्ट डैमेज हो गया था जो हिचकियों को रोकता है। फिर भी अपने इस ओसबोर्न भाई ने अपनी लाइफ में 2 शादियां की और 8 बच्चे पैदा किए और ऐसे ही अपनी नॉर्मल लाइफ जीता रहा। क्या ये नॉर्मल लाइफ है? कमेंट करके बताओ और अपने इस भाई को सब्सक्राइब कर लो।